आप लोगों को वेलकम करती हूँ मेरे न्यू चैनल पर, जो मैंने ख़ास तौर पर गेमिंग के लिए बनाया है। और इसमें मैं आपको अपने गेम प्ले दिखाऊंगी जो कि बिल्कुल अच्छे नहीं हैं, लेकिन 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 उन लोगों के लिए मोटिवेशन है जो बेचारे न्यू प्लेयर्स हैं और उनको खेलना नहीं आता। तो मुझसे मोटिवेशन लें, क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छा खेलना नहीं आता और मैं फिर भी खेलती हूँ। तो जो न्यू लड़कियां हैं वो बिल्कुल घबराएं मत। अगर आप लोगों को गेम नहीं आता तो कोई मसला नहीं है, आप लोग जो है वो खेलें, मज़े करें और मेरा गेम प्ले एंजॉय करें और मुझसे मोटिवेशन लें आप लोग। तो आप लोगों को जो है वो मोटिवेशन मिलेगी, क्योंकि मैं बिल्कुल न्यू हूँ और मुझे नहीं खेलना आता। तो कमेंट सेक्शन में बुरे बुरे कमेंट मत कीजिएगा, अच्छे कमेंट कीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं कुछ अच्छी प्लेयर बन सकूं। प्रो तो नहीं, बट अच्छी प्लेयर ज़रूर बनने की कोशिश करूँगी। तो इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं तेज़ और लेट्स स्टार्ट। इधर आओ, तुम्हें सेब मारे। ओके, सेब तुम्हें लगा है, तुम्हें तो कुछ हो ही नहीं रहा। अच्छा, तो मैं आप लोगों को बता रही थी, पहले इसको टीम पे कर देते हैं। और जी टीम में जो है हम सफ़र ये वो, और मेरी आईडी जैसे आप लोगों को नज़र आ रही है, नॉट आ प्रो आई एम। तो आईडी ही मैंने इसलिए बनाई है ताकि लोग मेरा मजाक नहीं उड़ाए। असल में आजकल इतना ज़्यादा वो हो गया कि बंदा जिसको नहीं खेलना था उसका मजाक उड़ाते हैं। यार आप लोग मजाक मत उड़ाया करें। तो जो न्यू प्लेयर है, ज़ाहिर है जो फर्स्ट टाइम खेल रहे हैं, आप लोग ये मेरा ख्याल है 9th या 10th सीज़न आने वाला है और अभी 9th सीज़न चल रहा है। तो जो शुरू से खेल रहे हैं तो वो तो प्रो होंगे ना। खैर, हम अपना गेम प्ले देखें, हम कहाँ जाएंगे। मैं सोच रही हूँ कि हम यहाँ चलें। नहीं, मेरे साथी पुचंकी जा रहे। चलें जी, पुचंकी चलते हैं। फिर किसको फॉलो करें? मेरा मार्क कहाँ जा रहा है? अच्छा जी, तो यार फॉलो रिक्वेस्ट ही भेज दो। नो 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 नो, टैप टू जंप, नो जंप। एक्चुअली मैंने बिल्कुल न्यू चैनल बनाया। इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की है वो अपनी कज़न के साथ खेल के अपलोड की है, तो मैंने कहा उसका रिस्पांस अच्छा है तो क्यों ना आप लोगों के लिए एक चैनल बनाया जाए। तो इसको फॉलो कर लेते हैं, नंबर 1 को। तो इन जनाब के साथ ही पुचंकी उतर जाएंगे। तो जैसे कि अब आप लोग को पता है कि सीज़न 9 का एंड होने वाला है और सीज़न 10 आने वाला है। तो एक्सेलेंट वर्क। ओके, कौन जिस चीज़ का एक्सेलेंट वर्क? हमने तो कोई अभी वर्क नहीं किया। खैर, तो मैं आप लोग को बता रही थी कि अभी जो है मैंने ये वो बिल्कुल न्यू जो है वो स्टार्ट किया है। तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आप लोग के लिए वीडियो बनाती हूँ। तो आप लोग जो है वो गेम प्ले देख कर इन्जॉय करें और हम प्ले करके इन्जॉय करते हैं। और जिनको नहीं आता ना खेलना, तो यार डोंट वरी यार, आप लोग खेलें, कोई मसला नहीं है। हमें भी बिल्कुल खेलना नहीं आता। एनिमी आती है और सामने से हमें मार के चली जाती है। अनफॉलो करो इसको, ये तो मुझे पता नहीं कहाँ लेके जा रहा है। भाई जी, छत पर उतर गए हम। चलो चलो यार, उठा लो थोड़ी और गोलियाँ। क्या यार, आजकल जो है वो इधर कहीं भी जो अच्छी जो लूट नहीं मिलती है। चलो, मिल गई गन हमको और हमको कोई बैग नहीं मिला। ये मिल गया हेलमेट। चलो चलो यार, बंदी की आवाज़ आ रही है, पता नहीं मेरा ही साथी है। बंदा है, बंदा है, बंदा है, बंदा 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 नहीं है, बोटे बोटे। यार मुझे मारने देते। ओ यस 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 यस, मैंने मार दिया इसको। ओके, चलो रीलोड रीलोड। क्या यार, वेस्ट मिल गई, शुक्र है। कोई लेवल 1 का हेलमेट। ओ, मेरा साथी कहाँ गया? यार भाई, मैं आपके साथ उतरी थी तो आप मुझे छोड़कर चले गए, कैसे हैं यार? बंदा स्पॉटेड, बंदा स्पॉटेड। अरे इसने कपड़े कैसे चेंज किए? ओ, अरे जमकर यार, चल, बंदा जा रहा है आंखों के सामने से, निकल यार। अभी ये बंदा ना मारे तुम्हें, ये मैं बता दूं। चलो शुक्र है मैंने इसको मार दिया। ओ, मैंने एक बंदा मारा, 2 बॉट मारे, बंदे नहीं मारे मैंने, 2 बॉट मारे।
मुझे ना M4 नहीं मिल रही है, मैं सोचूं मैं यही उठा लूँ और 5 की एमओ फेंक दूँ और ये स्टैंड में भी सही है। ठीक है, तो हम डीपी से काम चलाते हैं फ़िलहाल। मिनट अरे एक और आ रहा है, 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 और आ रहा है। मारो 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 मारो, जल्दी मारो उसको। अरे यार मेरे लिए भी कुछ छोड़ दो। नहीं, ग्रेनेड से मारना है, चलो मार दो मार दो मार दो मार दो, ग्रेनेड से मार दो। नहीं मर रहा, मर रहा, चलो मार देते हैं यार इसको। कैसा किल तो आपको ही मिला है, कोई बात नहीं यार, हम तो जोन से ही नहीं जा रहे। अरे एनिमीज़ हेड है। ओह एनिमी आ रहा है, भागता हुआ एनिमी आ रहा है। अभी देखना मेरा रिकॉइल कितना होगा। अरे हैं, एक गोली से बंदा मर गया, ये कैसे हुआ? ये हुआ कैसे? या भैया आप जाएं, आप लूट कर आए। अरे खड़े खड़े होके क्या देख रहे हो, लूटो, जल्दी करो जल्दी करो। ओए ओए ओए, बोट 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 बोट। अरे इसको लग नहीं रही। एक मिनट एक मिनट यार, आज क्या बात है, गेम में बॉट ही बॉट है। जब तक मैंने यार क्या बात है आप लोगों की, तो आप लोग तो चीते हो। अभी यार जोन छोटा हो गया है और 13 बंदे रह गए। ये देखो यार, स्कार एल से नॉक कर दिया है। क्या बात है भैया आपकी, तो क्या बात है, ये मार भी दिया। बात ही अलग है भाई, आपकी तो बात ही अलग है। हमने तो बंद यार, ये बंदा मुझे तो लग रहा है कोई हैकर वैकर है। ये इसको बंदे नज़र आ रहे हैं मुझे लग रहा है। ये वहाँ बंदा है, गाड़ी है। चल रही है भाई। हाय, हाउ आर यू नंबर 3? वो बोल भी ले हूँ ना, यहाँ पर दंगे हो रहे हैं, इसको पता नहीं क्या सूझ रही है। चल भाई चल, शाबाश आजा, बंदे मारे। ये ना मुझे लग रहा है इसको जो है ना नज़र आ रहा है। ये ना, ये बंदा ठीक नहीं लग रहा मुझे। ये देखो इसको पता कैसे चल। चल चलो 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 चलो, बंदा मारे। नंबर 3, लेट्स गो। नंबर 4, हाउ आर यू? तो लाशें बिछा दी हैं। एक बंदा कहाँ है? ओ ये रे ये रे ये रे ये रे ये रे ये रे, ये चिकन डिनर। देखा, यही बंदा जो है ना सबको मार रहा था। ग्रेनेड फेंकते हैं, ग्रेनेड फेंकते हैं, ग्रेनेड। हो शुरू कर दिए इन्होंने। और जनाब 6 किल, 11 किल हैं इस बंदे के, 11 किल।